बलांगीर तुरईकेला पुलिस को बड़ सफलता बेआईन भाव निशा कारबार करुवा एक ग्यांग को काबू करने सहित 2 जन अभियुक्त को गिरफ्त करिछि पुलिस। अभियुक्तों मध्य जड़े व्यवसायी थिबा जଣାपड़ी। अभियुक्तों विपुल परिमाणर निशा औषध सहित 55टी कफ सिरप सह गोटे कार और बाइक जबत करिछि पुलिस। गिरफ्त 2 अभियुक्तों को कोर्ट चालाण करा जायछि। विश्वसूत्र खबर पाइकी आमर वाईसी रमाकांत सब स्टाफ से गोटे रेड करी आमर 2 जन लोक गोटे धरी से आमर जड़े है पाटनागढ़ जड़े है आम तोरेखाला थाना अंतर्गत आते नाइट्रोजन टैबलेट जोटा निशा टैबलेट 6600 आ कफ सिरप 55टा जबत हो बर्तमान जो यूज होता कार मोटरसाइकेल मोबाइल फोन मिलता 2600 टंका भी जबत होती। बलांगीर तुरईकेला पुलिस को बड़ सफलता बेआईन भाव निशा कारबार करुवा एक ग्यांग को काबू करने सहित 2 जन अभियुक्तों को गिरफ्त करिछि पुलिस। अभियुक्तों मध्य जड़े व्यवसायी थिबा जଣାपड़ी। अभियुक्तों विपुल परिमाणर निशा औषध सहित 55टी कफ सिरप सह गोटे कार और बाइक जबत करिछि पुलिस। गिरफ्त 2 अभियुक्तों को कोर्ट चालाण करा जायछि। विश्वसूत्र खबर पाइकी आमर वाईसी रमाकांत सब स्टाफ से गोटे रेड करी आमर 2 जन लोक गोटे धरी से आमर जड़े है पाटनागढ़ जड़े है आम तोरेखाला थाना अंतर्गत आते नाइट्रोजन टैबलेट जोटा निशा टैबलेट 6600 आ कफ सिरप 55टा जबत हो बर्तमान जो यूज होता कार मोटरसाइकेल मोबाइल फोन मिलता 2600 टंका भी जबत होती।